जल्दी आया लेट। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ योर कॉमेट एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो ये बहुत टाइम बाद मेरा ब्लॉग आ रहा है, लगभग 6 महीने बाद आ रहा है। सो इस ब्लॉग का सीन कुछ ऐसा है कि मुझे एयरपॉड लेने जाना है, मेरे टूट गए थे और इसमें जिम वर्कआउट भी है। और अभी सुबह की कुछ 8:30 बज रहे हैं। अभी पहले मैं अपना 9 बजे तक मील बनाऊँगा, उसके बाद फिर चलते हैं। सो आपसे मेरा हफ्ते में एक ब्लॉग तो आता रहेगा। सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल एंड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। सो मैं अभी सुबह के 9 बज चुके हैं और मैं अभी अपना पहला मील बना रहा हूँ। ये मील नहीं है, वैसे एक शेक है, ओरियो शेक। इसके लिए पहले हमें चाहिए ओट्स, ओरियो, बॉर्नविटा और थोड़ा सा चीकू। सो एक और चीज़ है जो इसमें जाती है, वो है प्रोबायोटिक एमबी का। ये आपको कहीं पे शॉप पे नहीं मिलेगा, इससे लिखा हुआ है। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। सो इस पर मैं प्रोबायोटिक्स ऊपर से डालता हूँ, बहुत सही लगते हैं। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना एक बार। सो सुबह मैं 11 बजे ईयरबड्स लेने गया था, लेकिन जहाँ से मुझे लेना था वो शॉप बंद थी। उसके बाद फिर मुझे कुछ काम आ गया तो टाइम नहीं मिला, लेकिन अभी से बज रहे हैं 5:30 और अभी हम लेने जा रहे हैं। सो ये है मेरा थर्ड मील, 3 होल एग्स, 2 ब्रेड, पीनट बटर, जिसे मैं जिम जाने से 1.5 घंटा पहले लेता हूँ। सो इसे जल्दी से फिनिश करते हैं, उसके बाद बर्ड्स लेने चलते हैं और फिर चलते हैं जिम। A few moments later.